Yes, yesterday we had started with a new chapter, quadrilateral. We have discussed about the terms square, rectangle, rhombus, kite. Now the next is trapezium. देखो इधर ट्रेपीजियम में ओनली वन पेयर ऑफ साइड इज पैरेलल एंड अनदर पेयर इज नॉन इक्वल एंड नॉन पैरेलल. तो ये साइड इसके पैरेलल है, पहले सुन लो बाद में लिखना. इधर देखो सारे, इन केस ऑफ ट्रेपीजियम वन पेयर ऑफ साइड इज पैरेलल एंड नथिंग इज गिवन अबाउट द सेकेंड पेयर. ठीक है, अगर ये इक्वल हो जाए तो ये आइसोसेलेस ट्रेपीजियम बन जाएगा. लेकिन अभी हम सिंपल बात कर रहे हैं ट्रेपीजियम की, तो इसमें वन पेयर ऑफ साइड जो होता है, वन पेयर ऑफ साइड जो होता है वो पैरेलल होता है. ठीक है, हो गया था वो. Write down, trapezium is a quadrilateral. Next definition है, जैसे kite एक different topic था, ये भी different है. Trapezium is a quadrilateral. In which only one pair of side, in which one pair of opposite side. Trapezium is a quadrilateral in which one pair of opposite sides is parallel. Is it a parallelogram? Why? Because for becoming a parallelogram, the two pair of opposite side should be parallel and equal, but here only one pair of side is parallel, even not equal. Then this trapezium is not a parallelogram, because for becoming a parallelogram both the pair of opposite side must be equal and parallel. Note likho ek aur, iske baad note likho, trapezium is not a parallelogram. Trapezium is not a parallelogram as only one pair of opposite sides is parallel and we require both the pairs to be parallel in a parallelogram as only one pair of opposite side is parallel and we require both the pair of opposite side as we require both the pairs to be parallel in a parallelogram. ये समझ आ गई, रीजन लिखा है हमने कि पैरेललोग्राम जो है उसमें दोनों पेयर ऑफ साइड जो है पैरेलल चाहिए, लेकिन इन केस ऑफ ट्रेपीजियम वी हैव ओनली वन, सो दैट्स व्हाई ट्रेपीजियम कैन नॉट बी अ पैरेललोग्राम. Now listen, we are going to start with the properties of the parallelogram and we have 7-8 theorems related to that and we are going to make the proof of them. Write down first, heading likho, properties of a parallelogram. Properties of a parallelogram.
फर्स्ट थ्योरम इज, राइट डाउन, डायगोनल ऑफ अ पैरेललोग्राम, द डायगोनल ऑफ अ पैरेललोग्राम डिवाइड्स इट इनटू, हाँ जी प्रॉपर्टीज में फर्स्ट थ्योरम है, द डायगोनल ऑफ अ पैरेललोग्राम डिवाइड्स इट इनटू टू कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल्स, द डायगोनल ऑफ अ पैरेललोग्राम डिवाइड्स इट इनटू थ्योरम नंबर वन इज द डायगोनल ऑफ अ पैरेललोग्राम डिवाइड्स इट इनटू टू कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल्स. इधर देखो ये पैरेललोग्राम है, ये इसका डायगोनल है. आपने प्रूव करना है कि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट है. यू हैव टू प्रूव दैट बोथ द ट्रायंगल्स फॉर्मड ऑन द ईदर साइड ऑफ द डायगोनल आर कॉन्ग्रेंट. वी हैव फाइव कंडीशंस टू प्रूव द कॉन्ग्रेंसी, ट्रिपल एस, एस ए एस, ए एस ए एंड now you can use any of the condition to make these two triangles congruent. RHS is not possible because this needs a right angle triangle. Actually this is a parallelogram, so you can use all the properties of the parallelogram. We want to show that these two triangles are congruent. Opposite side of a parallelogram are equal and parallel, equal hogi, this side is equal to this side. And third side AC is common in both the triangles. So these two triangles are congruent by or bhi ho sakta hai, aise. Actually these two sides are parallel. This is a transversal. So this angle is equal to this angle. So side, angle, side. Side, angle, side. Or bhi ho sakta hai. अगर ये दोनों ही एंगल ले लो, साइड सॉरी एंगल साइड एंगल, बहुत सारे रूल से हो रहा है, ट्रिपल एस से हो रहा है, एस सी एस से हो रहा है, ए एस ए से हो रहा है, ठीक है, तीनों से हो रहा है इनसे. ये साइड, ये एंगल अल्टरनेट एंगल, ये कॉमन, साइड एंगल साइड, साइड एंगल साइड, गॉट इट? एनी डाउट? सो वी कैन यूज एनी ऑफ दीज थ्री रिजल्ट टू मेक देम कॉन्ग्रेंट. तो आप कोई भी ले सकते हो, हम ट्रिपल एस से कर रहे हैं, आप कोई भी ले सकते हो, सारे करेक्ट है. राइट डाउन, नोबडी विल ड्रॉ द फिगर विथ पेन. यू कैन ड्रॉ द फिगर रफ हैंडली, बट इट शुड बी विथ पेंसिल ओनली. Yes, write down. Figure you have drawn. Figure drawn. Write down. Given. Given. What is given in this question? I said what is given. Actually, only one thing is given, that ABCD is a parallelogram. Write down. Nothing else is given. ABCD is a parallelogram. Given ABCD is a parallelogram. Parallelogram you will write in this form. बस ये लिख दी तो कोई बात नहीं. To prove, what we want to prove here is triangles are congruent. क्या कौन से triangle? You have to write the name. A B C, A B C, A C D A. Actually, ये angle इसके equal है ना? ये angle इसके equal है, तो A के corresponding C आएगा. ये चीज का बहुत ध्यान देना है. Triangle C D A. Is it okay? Actually. These are two alternate angles. तो A के corresponding C पे angle बन रहा है, तो A के corresponding C आएगा,
सी के कॉरेस्पॉन्डिंग ए आएगा और बी के कॉरेस्पॉन्डिंग डी आएगा, बिकॉज वी ऑलरेडी न्यू दैट द ऑपोजिट एंगल्स ऑफ अ पैरेललोग्राम आर इक्वल. सो बी के इक्वल क्या आएगा? डी. तो कॉरेस्पॉन्डिंग टू बी वी हैव डी. गॉट इट? सो बी केयरफुल व्हाइल राइटिंग द नेम, अदरवाइज इट विल डिडक्ट योर मार्क्स. प्रूफ, ये याद है आपको, थ्री स्टेप होते थे, गिवन टू प्रूव प्रूफ. नाउ राइट द नेम ऑफ द ट्राइंगल, व्हिचसोएवर ट्राइंगल यू आर गोइंग टू प्रूव एज कॉन्ग्रुएंट, यू विल कंसीडर दोज टू ट्राइंगल्स. ए बी इज इक्वल टू, बी सी इज इक्वल टू, यस लुक हियर, many times I have repeated this thing, don't write side by side. Why you are not getting the things at once? बार बार स्टार्ट हो जाते हो वही बात. ये देखो, रुक जाओ. ए बी सी डी, बी सी डी ए, ए सी सी ए. यू कैन चेक द नेम फ्रॉम द फिगर्स ऑल्सो. सो दिस दीज टू ट्राइंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट बाय as these two triangles are congruent. Yes, listen to me. अगर ये दोनों triangles congruent हैं, आपने side की help से triangle congruent कर दिए, तो हम ये कह सकते हैं कि इसकी opposite side parallel भी होंगी. वैसे तो हमें पता है parallel है, लेकिन अभी हम ये सारे result prove करने जा रहे हैं. जितनी भी parallelogram की properties है ना, opposite side equal हम prove करेंगे, opposite side parallel prove करेंगे, opposite angle equal prove करेंगे, को इंटीरियर का सम 180 प्रूफ करेंगे. पता आपको सब कुछ है, लेकिन फिर भी प्रूफ करना है मैथमेटिकली विद रीजनिंग. ठीक है, तो अब हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि दो ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट अगर हैं, तो ये एंगल इसके इक्वल है बाय सीपीसीटी. तो ऑपोजिट एंगल क्या हो गए? इक्वल. अभी हम ये प्रूफ करेंगे आगे चल के, समझ रहे हो आप? मतलब जो चीजें ऑब्वियस रिजल्ट है ना, वो कहाँ से आए हैं? कॉन्ग्रेंसी से आए हैं. तो सारे प्रूफ करने हैं. साइड कहे तो एंगल के थ्रू करना है, एंगल कहे तो साइड के थ्रू करना है, साइड पैरेलल कहे तो इक्वल के थ्रू पैरेलल कर देनी है, पैरेलल कर कंसीडर करोगे तो इक्वल हो जाएंगी. सब कुछ प्रूफ करना है आपने, कुछ भी ऐसे लेके नहीं चलना, सब कुछ प्रूफ करेंगे हम. इसमें सारी रिजल्ट अभी प्रूफ करने जा रहे हैं. फर्स्ट रिजल्ट प्रूफ किया अभी. ठीक है, ट्राइंगल कॉन्ग्रेंट हो गए, इसका मतलब किसी भी पैरेललोग्राम में जो डायगोनल होता है उसके उसको दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं और दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होते हैं. ठीक है, लिखो. ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल, ऑपोजिट साइड्स ऑफ पैरेललोग्राम, इसकी भी. और ये रीजन तो देना ही है ना. वन सेवन फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन फोर्टी वन फोर्टी फोर फोर्टी फाइव थर्टीन. तो आएगी क्यों नहीं आएगी? नेक्स्ट थ्योरम नंबर टू राइट डाउन. थ्योरम टू, इन अ पैरेललोग्राम ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल, इन अ पैरेललोग्राम ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल. अब आपने ऑपोजिट साइड को इक्वल प्रूव करना है, लेकिन इसमें तो आपने लेके चले हो आप कि ऑपोजिट साइड इक्वल है, तो आप ये वाला प्रूफ नहीं कर सकते. आपने साइड्स को इक्वल प्रूव करना है बाय सीपीसीटी, तो आप किसकी हेल्प लोगे? ठीक है,
अगर साइड को इक्वल करना है तो पैरेलल का कंसेप्ट यूज कर लो, साइड को पैरेलल करना है तो इक्वल का कंसेप्ट यूज कर लो, रिवर्स चलना है। ठीक है, लिखो इन अ पैरेललोग्राम ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल। सेकंड थ्योरम इज इन अ पैरेललोग्राम ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल। राइट डाउन गिवन में क्या आएगा, एबीसीडी इज अ पैरेललोग्राम गिवन में आएगा, एबीसीडी इज अ पैरेललोग्राम। टू प्रूव में क्या आएगा, क्या आएगा पुष्टि टू प्रूव में, हम क्या प्रूव कर रहे हैं, थ्योरम नंबर टू की स्टेटमेंट लिखी है, क्यों लिखी क्यों नहीं, तीन बार बोल दी मैंने, जयदेव बोलो क्या है रिजल्ट, क्या प्रूव कर रहे हैं, ए बी इज इक्वल टू, ए बी सी डी, ए डी इज इक्वल टू सी बी, बी के कॉरेस्पॉन्डिंग बी, सी के कॉरेस्पॉन्डिंग ए। ठीक है, ये प्रूव कर रहे हैं। और गिवन में क्या लिखा है, हाँ जी, अब आपके पास ये प्रूव करना है कि साइड्स इक्वल है, आप पैरेलल का कंसेप्ट लेके चलोगे, ये लाइन ड्रॉ कर दी, ये क्या है डायगोनल है ना, पिछले क्वेश्चन में डायगोनल गिवन था क्योंकि डायगोनल बाइसेक्ट था, यहाँ डायगोनल दिया नहीं हुआ तो कंस्ट्रक्शन आएगी, क्या आएगा, क्या आएगा कंस्ट्रक्शन में, ज्वाइन एसी। ठीक है, हाँ जी, इधर देखो अब साइड्स को यू हैव टू मेक इक्वल, पैरेलल लेके चलेंगे, जी एंगल इसके इक्वल, क्यों, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, जी एंगल इसके इक्वल। आप मुझे एक बात बता सकते हो, अगर वन टू के इक्वल है तो हम कौन सी पैरेलल साइड की बात कर रहे हैं, ए बी एंड सी डी, क्योंकि एंगल वन किसको टच कर रहा है, ए बी को, सी किसको टच कर रहा है, सी डी को, तो ए बी सी डी के पैरलर है, ये साइड इसके पैरलर है, तो एंगल थ्री इक्वल टू एंगल फोर। ठीक है, साइड्स एंगल इक्वल हो गए, ऑल्टरनेट एंगल और ए सी ए सी कॉमन, कौन सा रूल बन गया, ए एस से ट्राइंगल क्या हो गए कॉन्ग्रेंट, बाय सीपीसीटी वी कैन से दैट दीज टू साइड्स आर इक्वल। प्रूफ भवन नेम बोलो ट्राइंगल के, सी डी ए, एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू, एंगल थ्री इज इक्वल टू एंगल फोर, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, ए सी ए सी, ए सी इज इक्वल टू सी ए कॉमन, नहीं इज कॉन्ग्रेंट टू सी डी ए बाय बाय, सो दिस इंप्लाइज ए बी इज इक्वल टू सी डी, बी सी इज इक्वल टू डी ए बाय
You have your test day on Tuesday. So on this coming Tuesday, you have test of remaining exercise of surface area and volume. Earlier, we have taken test of third, fourth, and fifth exercise. Now, sixth, seventh, and eighth exercise, you have test in the coming week on Tuesday. Okay? Write down. Done. Done. Theorem 3. If each pair of opposite sides of a quadrilateral is equal, if each pair of opposite sides of a quadrilateral, if each pair of opposite sides of a quadrilateral is equal, then it is a parallelogram. If each pair of opposite sides of a quadrilateral is equal, then it is a parallelogram. हाँ जी, कहता है अगर किसी क्वाड्रिलेटरल की दो पेयर ऑफ साइड जो बन रही है दोनों ही इक्वल है तो वह फिगर जो है वो पैरेललोग्राम बन गया. ऑल दीज आर स्टैंडर्ड रिजल्ट यू कैन यूज फर्दर इन द क्वेश्चंस. सो यू हैव टू लर्न द स्टेटमेंट ऑफ ईच एंड एवरी थ्योरम एंड एग्जाम्पल ऑल्सो. यू हैव टू लर्न द स्टेटमेंट. प्रूफ करना नहीं, यूज कर सकते हो किसी को भी. प्रूफ करना तो आएगा ही, यूज भी कर सकते हो एज अ स्टैंडर्ड रिजल्ट. अब देखो यहाँ क्या करना है. आपको कहते हैं इसमें क्वाड्रिलेटरल में बोथ द पेयर ऑफ ऑपोजिट साइड जो है इक्वल है. अभी हमने प्रूफ किया कि किसी भी पैरेललोग्राम में जो ऑपोजिट पेयर ऑफ साइड होता है वो इक्वल होता है. अब हम उसका कन्वर्स कर रहे हैं कि किसी क्वाड्रिलेटरल में अगर ऑपोजिट साइड इक्वल है देन दैट फिगर इज श्योरली बी अ पैरेललोग्राम. ठीक है, तो ये इसका कन्वर्स है. क्या करेंगे बता सकते हो? इसे पैरेललोग्राम शो करना है. अब पैरेललोग्राम के लिए क्या चाहिए? ऑपोजिट साइड इक्वल एंड पैरेलल. साइड तो ऑलरेडी इक्वल है, अब क्या प्रूफ करना है? पैरेलल. हमें प्रूफ करना है कि पैरेललोग्राम की ऑपोजिट साइड जो होती है पैरेलल और इक्वल होती है, विच इज ऑलरेडी इक्वल एज इट इज गिवन इन द क्वेश्चन. नाउ जस्ट यू हैव टू प्रूव दैट ऑपोजिट साइड्स आर पैरेलल ऑल्सो. पैरेलल के लिए क्या करेंगे? दो साइड पैरेलल कब होती है? जब उनके अल्टरनेट एंगल या को इंटीरियर एंगल का सम 180 हो जाए, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो जाए या अल्टरनेट एंगल इक्वल हो जाए. अब इसमें कॉरेस्पॉन्डिंग हो नहीं सकता, लाइन से बाहर चला जाएगा. को इंटीरियर सम 180 हो नहीं सकता क्योंकि पैरेललोग्राम गिवन नहीं है. अब रह गया अल्टरनेट एंगल. अब क्या करोगे? सेम वे में ज्वाइन करोगे. ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है गिवन. ये साइड ट्रायंगल, ट्रायंगल क्या बन गए? कॉन्ग्रेंट बाय ट्रिपल एस. अगर ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट है तो ये एंगल इसके इक्वल होगा बाय, ये एंगल इसके इक्वल होगा बाय सीपीसीटी. अगर ये दोनों एंगल इक्वल हो गए, ये इक्वल होने से ये साइड इसके पैरेलल, ये वाला एंगल इसके इक्वल होने से ये वाली साइड इसके पैरेलल. ये इसको टच कर रहा है ना इस साइड को, तो ये इसके पैरेलल. तो साइड्स पैरेलल होगी, इक्वल ऑलरेडी थी, साइड्स होगी पैरेलल. ये क्या बन गया? पैरेलल. लिखो गिवन. दोनों एंगल ना अल्टरनेट से इक्वल नहीं हुए, दोनों एंगल सीपीसीटी से इक्वल हुए. और सीपीसीटी से इक्वल होने के बाद वो कौन से टाइप के एंगल है? अल्टरनेट, इसलिए साइड पैरेलल होगी. राइट डाउन गिवन. एबीसीडी इज अ पैरेलल, नहीं पैरेलोग्राम नहीं है. एबी इज इक्वल टू सीडी. एबी इज इक्वल, पैरेलोग्राम गिवन नहीं है, वही तो शो करना है. ठीक है, एबी इज इक्वल टू सीडी. ये जो टू प्रूव है ना, ये गिवन है. यहाँ पे कन्वर्स है ना पहले क्वेश्चन का, तो ये गिवन है. कंस्ट्रक्शन में आएगा ज्वाइन एसी. टू प्रूफ में क्या आएगा?
एबीसीडी इज अ पैरलोग्राम, हम क्या शो कर रहे हैं, हम क्या शो कर रहे हैं, एबीसीडी इज अ पैरलोग्राम, एबीसीडी इज अ पैरलोग्राम। ये कहाँ ऐड करना है पता है, यहाँ पे इसके बीच में, कंस्ट्रक्शन से पहले या कंस्ट्रक्शन के बाद, ठीक है कर लो ऐड। गिवन टू प्रूव कंस्ट्रक्शन, देन स्टार्ट प्रूफ। ऋषम प्रूफ में बोलो क्या आएगा, ए बी इज इक्वल टू, सी बी, रीजन, इनका रीजन क्या है, अब ये एंगल क्यों इक्वल हुए हैं, सीपीसीटी से इक्वल हो गए, एंड दे आर ऑल्टरनेट आल्सो, दीज आर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, दिस इंप्लाइज ए बी इज पैरेलल टू सी डी and AD is parallel to CD, और अगर किसी quadrilateral में both the pair of sides parallel और equal होते हैं तो वो क्या बन जाता है, so this implies ABCD is a parallel। पेज पे क्यों कर रही हूँ, थ्योरम फोर, इन अ पैरेललोग्राम ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल, इन अ पैरेललोग्राम ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल, कैसे करेंगे, मैंने बताया था ये अभी, ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट करके सीपीसीटी से एंगल, एंगल करने का किसकी हेल्प से करेंगे, साइड की हेल्प से, अब यहाँ साइड करनी थी तो एंगल की हेल्प से की है ना, अब एंगल प्रूव करने हैं तो साइड की हेल्प से करेंगे, इन अ पैरेललोग्राम ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल, अभी हमने थ्योरम नंबर वन की है ना, कौन सी, डायगोनल ऑफ ए पैरेललोग्राम डिवाइडेड इंटू टू कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल, दो ट्रायंगल को ट्रिपल ऐसे कॉन्ग्रेंट किया है वो कर दो सारा, वही है सेम है सारा, कर दो जो थ्योरम नंबर वन की है ना वही इसका प्रूफ है, करो लिखो, हाँ जी फिगर भी सेम है, थ्योरम फोर, इन अ पैरेललोग्राम ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल, ए बी
सी डी, ये शो करना है कि ये एंगल इसके इक्वल है। वैसे दोनों ही शो करने हैं पर आप एक पेयर शो कर दोगे। गिवन में क्या आएगा लिखो, एबीसीडी इज अ पैरेललोग्राम। गिवन लिखो, एबीसीडी इज अ पैरेललोग्राम, टू प्रूव में क्या आएगा, टू प्रूव में क्या प्रूव करना है रिद्धिमा, क्या प्रूव करना है? नाम बोलो, ए इज इक्वल टू, बी इज इक्वल टू, ये शो करने हैं। कंस्ट्रक्शन में आएगा ज्वाइन एसी, ट्रायंगल इक्वल करने हैं कॉन्ग्रेंट, ट्रायंगल के नेम लिख दिए, ये साइड इक्वल, ये गिवन नहीं आएगा, यहाँ क्या आएगा, ये ऑपोजिट साइड इक्वल होएगी, क्यों, ये गिवन थोड़ी है। ए बी सी डी सा, ये दोनों का रीजन है, और थर्ड साइड कॉमन है, ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट हो गए बाय ट्रिपल एस से। सीपीसीटी से क्या आ जाएगा, एंगल, कौन से एंगल इक्वल, सीपीसीटी में ये लिखते हैं ऑपोजिट एंगल इक्वल, सीपीसीटी से चीजों के नेम लिखते हैं, एंगल ये तो बन ही नहीं रहा, इसमें इस ट्रायंगल में कौन से एंगल बन रहे हैं, आप बता सकते हो ए और सी कैसे आएंगे? हाँ जी, ये वाले डायगोनल की बजाय अगर आप ये वाला डायगोनल बना दोगे, इनको कॉन्ग्रेंट कर दोगे, तो ए सी के इक्वल आ जाएगा, लेकिन अभी हम नहीं कर रहे हैं, हम क्या लिखेंगे, सिमिलरली हम लिख रहे हैं, सिर्फ कर नहीं रहे क्योंकि सारा पॉसिबल नहीं है प्रूफ करना। सिमिलरली एंगल ए इज इक्वल टू एंगल सी, दिस इंप्लाइज ऑपोजिट एंगल्स ऑफ ए पैरेललोग्राम आर इक्वल।